दोस्तों, इनमें से बी और सी वाला नकली टाइगर है और ए वाला टाइगर असली टाइगर है। लेकिन यह क्या हुआ, सारे टाइगर तो आपस में घूमने लगे। दोस्तों, क्या आप असली टाइगर को पहचान पाएंगे? तो ध्यान से देखते रहिए। एक भी सेकंड के लिए आपका फोकस हटा तो आप ये चैलेंज हार जाएंगे। दोस्तों, जिसने भी सही आंसर बताया उसका फोकस 100% अच्छा माना जाएगा और जो नहीं बता पाएगा, ओ जरूर स्कूल में 0 ही था। अब ये सारे टाइगर रुक चुके हैं। मैं सही आंसर बताऊं इससे पहले जिसे सही आंसर पता है वह लाइक करके कमेंट में अपना आंसर बताएंगे। तो कंग्रेचुलेशंस दोस्तों, आपने टाइगर को ढूंढ लिया। असली टाइगर बी वाला है। जिनका सही था सिर्फ वही सब्सक्राइब करेंगे।